ଗତ 18 ତାରିଖ ଦିନ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଦେଖିଲେ କେଉଁଭଳି ଭାବରେ ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ଡ୍ରାଇଭର ମାନେ ଆସିକି ଭୁବନେଶ୍ୱର ରାଜରାସ୍ତାରେ ଆନ୍ଦୋଳନ କଲେ ଏବଂ ଆନ୍ଦୋଳନ ସମୟରେ ଅନେକ ପ୍ରକାରର ଘଟଣା ଘଟିଲା ଏବଂ ସାଧାରଣରେ ଯାହା ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଉଛି ପୋଲିସ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଆନ୍ଦୋଳନରତ ଡ୍ରାଇଭରମାନଙ୍କୁ ନିୟନ୍ତ୍ରିତ କରିବାରେ ବିଫଳ ହୋଇଥିଲା। ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ଯେଉଁ କାଗଜ ବୁଲୁଛି ଏବଂ ଆମର ଯେଉଁ ହସ୍ତଗତ ହୋଇଛି ଯେଉଁ ଚିଠି, ଇଏ ଗୋଇନ୍ଦା ବିଭାଗର ଏପ୍ରିଲ 16 ତାରିଖର ଚିଠି। ଆନ୍ଦୋଳନ ଥିଲା 18 ତାରିଖରେ, ତାର ଦୁଇ ଦିନ ପୂର୍ବର 16 ତାରିଖର ଚିଠି, ଯେଉଁଥିରେ ସ୍ପେଶାଲ ବ୍ରାଞ୍ଚର ସୁପରିନଟେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ପୋଲିସ ଏସ୍ପି ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ସୂଚନା ଦେଉଛନ୍ତି କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରୁ କାହା ନେତୃତ୍ୱରେ କେତେଜଣ ଓଡ଼ିଶା ଡ୍ରାଇଭର ମହାସଂଘର ସଦସ୍ୟ ଆସିବେ, କେଉଁ କେଉଁ ପଟୁ ଆସିବେ ଏବଂ ସେମାନେ ଲୋୟର ପିଏମ୍ଜିରେ ଧାରଣା ଦେବେ। ଯଦି ତାଙ୍କର ଧାରଣାରେ କଥା ନ ଶୁଣାଯାଏ ତାହେଲେ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ, ରାଜ୍ୟର ପରିବହନ ମନ୍ତ୍ରୀ, ଆସେମ୍ବ୍ଲି ସେକ୍ରେଟେରିଏଟ୍ ଏସବୁ ଘେରାଉ କରିବେ ଏବଂ 40,000ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀ ଆସିବେ ଏବଂ ସରକାର ତାଙ୍କ ଚିଠିରେ ଗୋଇନ୍ଦା ବିଭାଗ ତାଙ୍କ ସ୍ପେଶାଲ ବ୍ରାଞ୍ଚ ପୋଲିସ ତାଙ୍କ ଚିଠିରେ ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଲେଖୁଛନ୍ତି ଯେ ଯେହେତୁ ଡ୍ରାଇଭରମାନେ ଅମାନିଆ, ଅନିୟନ୍ତ୍ରିତ, ଆକ୍ରମଣାତ୍ମକ, ଅପ୍ରତ୍ୟାଶିତ, ତେଣୁକରି ସେମାନେ କୌଣସି ବି ବେଆଇନ କାମ କରିପାରନ୍ତି, ତେଣୁ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ସେଦିନ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରାଯାଉ ଏବଂ ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ପରିସ୍ଥିତି କେମିତି ନ ଉପୁଜିବ ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା କରାଯାଉ ବୋଲି ଏମିତି ଚିଠି ସିଏ ସିପି, ଆଡ଼ିସନାଲ ଡିଜିପି ଏବଂ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାର ଏସ୍ପି, ଏମିତି ଅନେକ ପୋଲିସ ଅଧିକାରୀଙ୍କୁ, ବରିଷ୍ଠ ପୋଲିସ ଅଧିକାରୀଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲେ। ୟା ସତ୍ତ୍ୱେ ବି ଭୁବନେଶ୍ୱର ରାଜରାସ୍ତାରେ 18 ତାରିଖ ଦିନ ଯେଉଁ ଘଟଣା ଘଟିଲା ଆଉ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳରେ ପୋଲିସ କେତେବେଳେ କହୁଛି ଯେ ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଇନ୍ଦା ବିଭାଗର ବିଫଳତା, କେତେବେଳେ ଗୋଇନ୍ଦା ବିଭାଗ କହୁଛି ଏଇଟା ହେଉଛି ପୋଲିସର ବିଫଳତା, ଆଉ ତିନି ଦିନ ପରେ ପୋଲିସ ତୁରନ୍ତ ସେ ଘଟଣାକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ନ କରିକି ତିନି ଦିନ ପରେ ଏଫ୍ଆଇଆର୍ ଦର୍ଜ କରୁଛନ୍ତି, ଇଏ ସ୍ପଷ୍ଟ କରୁଛି କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଏଠି ରାଜ୍ୟ ପ୍ରଶାସନ ପୋଲିସ ବିଭାଗର ଭୂମିକା ସନ୍ଦେହଜନକ ଅଛି। ଏ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ କିଏ ଦେଉଥିଲା? ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀଙ୍କୁ ଏତେ ସଂଖ୍ୟାରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଭିତରେ ଜମା କରିବା ପାଇଁ କି ଅନୁମୋଦନ କିଏ ଦେଇଥିଲା? ଯେତେବେଳେ ଆନ୍ଦୋଳନ କିଛି ଜାଗାରେ ହିଂସାତ୍ମକ ହେଲା, ପୋଲିସ ଚୁପ୍ ରହିବା ପାଇଁ କି ତାଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କିଏ ଦେଇଥିଲା? ଏମିତି ଅନେକ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛି। ଏଠି ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଲା, ଓଡ଼ିଶାରେ ଅତୀତରେ ଆଙ୍ଗନବାଡ଼ି ମହିଳା କର୍ମୀମାନଙ୍କର ଆନ୍ଦୋଳନ ହୋଇଛି, ମମିତା ମେହେର ପରୀକୁ ନେଇକରି ବିଭିନ୍ନ ରାଜନୈତିକ ଦଳର ମୋର୍ଚ୍ଚାମାନଙ୍କର ମହିଳାମାନଙ୍କର ଆନ୍ଦୋଳନ ହୋଇଛି, କୃଷକମାନଙ୍କର ଆନ୍ଦୋଳନ ହୋଇଛି, କିନ୍ତୁ ସବୁ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ପୋଲିସ ଆଉ ପ୍ରଶାସନ କେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତି ଦମନ କରନ୍ତି ଆମେମାନେ ସେଇ ଦୃଶ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଦେଖିଛେ। ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମନେ ପକାଇବାକୁ ଚାହେଁ, ଯେତେବେଳେ କୃଷକମାନେ ତାଙ୍କର ଅଧିକାର ପାଇଁକି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସୁଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କ ଜିଲ୍ଲାରେ ଅଟକାଗଲା, ଜିଲ୍ଲାରେ ଅଟକାଗଲା, ଯେଉଁମାନେ କିଛି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସିପାରିଲେ ତାଙ୍କ ଥାଳିକୁ ଗୋଇଠା ମାରିଥିଲା ଏ ପ୍ରଶାସନ, ତାଙ୍କ ଖାଇବା ଥାଳିକୁ ଗୋଇଠା ମାରିଥିଲେ ଇଏ ପୋଲିସ, ଖାଉଥିବା ବେଳେ ଆନ୍ଦୋଳନରତ କୃଷକମାନଙ୍କୁ ଦୁର୍ବ୍ୟବହାର କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଡେଣା ଟାଣି ତାଙ୍କୁ ଝିଙ୍କି ତାଙ୍କ ହାତ ମୋଡ଼ି ହାତ ଭାଙ୍ଗିକି ତାଙ୍କୁ ପକାଇଥିଲେ। ମହିଳା ମୋର୍ଚ୍ଚାର କର୍ମୀମାନେ ମଧ୍ୟ ଯେତେବେଳେ ମମିତା ମେହେର ପାଇଁ ପରୀ ପାଇଁ ଲଢ଼େଇ କରୁଥିଲେ ଆମର କର୍ମୀମାନେ ମଧ୍ୟ ହତାହତ ହୋଇଛନ୍ତି, ଏ ସୂଚନା ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଅଛି, ଭଉଣୀମାନଙ୍କର ହାତ ଭାଙ୍ଗିଦେଲେ, କିଛି ଜଣଙ୍କୁ ଆମକୁ ଆଇସିୟୁରେ ଭର୍ତ୍ତି କରିବାକୁ ପଡ଼ିଲା, କାହାକୁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଲାଗିଲା, କାହାକୁ ସାଲାଇନ୍ ଲାଗିଲା, କିଭଳି ଭାବରେ ବର୍ବୋଚିତ ବ୍ୟବହାର ତାଙ୍କ ଉପରେ ପୋଲିସ ଆଉ ପ୍ରଶାସନ କରିଛି ଏ କଥା ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି। ତାହେଲେ କେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପୋଲିସ ଗୋଇନ୍ଦା ବିଭାଗ ପାଖରେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଖବର ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ମଧ୍ୟ
पुलिस कौन सी कार्यानुष्ठान नेला नहीं एवं ये जो चिठी रे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन उपजी पारे बोली कहा जाउछ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन उपजिला एवं पुलिस चुप रहिला परवर्ती काल रे तांको ऊपर कार्यानुष्ठान नौची आपण प्रोएक्टिव हेकरी सूचना थाउ थाउ तांको तांको नियंत्रण कौन पाई कलेनी परवर्ती काल रे तांको ऊपर कौन पाई की एक्शन नौचंती एक कथा पुलिस प्रशासन गोइंदा विभाग राज्य सरकार स्पष्ट करंतु एतरु स्पष्ट जणा पडुची जे कोटी ना कोटी ए पूरा घटना ऊपर केते आसीबे कोटु आसीबे कौन करिबे ये सब राज्य सरकार ज्ञात सारे थिला हुए राज्य राज्य सरकार पूर्व योजना अनुसार भी होता ही पारे ता सत्वे भी राज्य सरकार परवर्ती काल रे तांकु कौनसी प्रकार रो नियंत्रण कले नाही जो जो दाबी नेकरी ड्राइवर माने आसी थिले भुवनेश्वर राज्य रास्ता तांकर दाबी थिला तांकर आय को निश्चित करा जाऊ तांकर दाबी थिला तांकु बीमार सुविधा दिया जाऊ तांको प्रधानमंत्री आवास घर दिया जाऊ तांकर मेडिकल ट्रीटमेंट पाई आर्थिक सहायता दिया जाऊ तांको पिला माने पाठ पढ़ीवा पाई की तार व्यवस्था आर्थिक व्यवस्था करा जाऊ तांकर इंश्योरेंस कवर करा जाऊ तांकर पेंशन रो व्यवस्था करा जाऊ ये सब सामाजिक सुरक्षार जो दाबी ड्राइवर माने रखिचंती मु आपण मानंकु कहबाकु चाहूची जे सबो दाबी बहुत आगरो नरेंद्र मोदी को सरकार पूरण करी सारिचंती ए सबो कथा उपरे सोशल सिक्योरिटी उपरे योजना तयारी कराहिची प्रधानमंत्री 2014 रे शपथ नेला परे तुरंत मध्यम एवं गरीब वर्गर लोक मानंकर सामाजिक सुरक्षा पाइकी विभिन्न योजना करिचंती किंतु दुख परिताप रो विषय ओडिशा रे जेहेतु भारतीय जनता पार्टी रा सरकार नाही आओ विजु जनता दल नरेंद्र मोदी का प्रति अत्यंत असहिष्णु होई काले नरेंद्र मोदी ना नहीं जिबे कौनसी योजना ओडिशा रे लागू करा जाउनी जहार सुफल लोकों को मिलूना साधारण लोकों को तो मिलूना से ड्राइवर से 40,000-50,000 ड्राइवर जो मैंने भुवनेश्वर से दिन रुंड होते जो दाबी धरिकी आसते से दाबी को 5-7 वर्ष हम नरेंद्र मोदी को सरकार पूरण करिथिले सत्वे राज्य सरकार को तरफ कौनसी सहायता न मिलुवा हेतु ए ड्राइवर माने से सुविधा पाई पारु नाहंती मु आपण को उदाहरण स्वरूप किछि कहबाकु चाहूची प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये होची एक्सीडेंटल कवर रो योजना वर्ष को थरटिए मात्र 12 टंका दाखल कले 2,00,000 टंका पर्यंत एक्सीडेंट कवर जोथरे आपण जदि एक्सीडेंट रो सम्मुखीन होई कि पार्शियली कार्यक्षम होई परिबेनी बा पूर्णांग भावरे अक्षम होई जिबे ताले आपण को 2,00,000 पर्यंत इंश्योरेंस मिलिबो ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जदि राज्य सरकार 12 टंका ड्राइवर मानंकर नारे डिपॉजिट करंती ताले ड्राइवर माने 2,00,000 पर्यंत एक्सीडेंटल कवर पाई परिबे ठीक सेमती प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जो थरे 330 टंका वर्ष को देले एतरे जदि कहार एक्सीडेंट हुए कौनसी दुर्घटना रे प्राण जाए ताले तांका परिवार लोक 2,00,000 पाई परिबे एक्सीडेंटल कवर बा बीमा बा इंश्योरेंस पाई परिबे राज्य सरकार का काम केवल 330 टंका एटी ड्राइवर मानंकर नारे दाखल करिवार अछि अटल पेंशन योजना एथरे 18-40 वर्षर लोक माने या पाई कि एलिजिबल एवं जहां जो जो स्कीम से माने चूज करिवे से अनुसार से माने 60 वर्ष जतबेले तांकू हबो प्रत्येक मास 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 पर्यंत मासिकिया पेंशन पाई परिवे ये हला अटल पेंशन योजना आपण माने जानिचंती बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये स्पेसिफिकली झियो मानंकर पाठ पढ़ा आउ 21 वर्ष हेले तांकर बाहागरर व्यवस्थार आर्थिक दायित्व नवा पई कि योजना करा हिची जोटा मध्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोटे फ्लैगशिप प्रोग्राम किंतु राज्य सरकार या प्रमोट करने कौन सी पदक्षेप नहीं ना ठीक सेमती प्रधानमंत्री आवास योजना कहापाई प्रधानमंत्री आवास योजना ओडिशा को 30,00,000 रो ऊर्ध घर प्रधानमंत्री आवास योजन आसी कौन पाई कि जो मैंने आंदोलनरत
ड्राइवर माने थिले सेमाने कौन पाई कि या भितर योग्य हिताधिकारी हेबे नाही राज्य सरकार स्पष्ट करंतु प्रधानमंत्री आवास योजना रे जतिकी घर आज जेके आसीची 30 लक्ष रु ऊर्ध किए से घर नौछ हिताधिकारी रो पूर्णांग सूची सटीक सूची राज्य सरकार आज जेके भी देई पारलेनी आमर संदेह जे योग्य हिताधिकारी ताकू न देकी दलीय आधार रे बिजु जनता दल ए जिंस बांटुची जहाँ फल जनता भितरे आक्रोश बढ़ुची आउ जो ड्राइवर माने आसीथिले भुवनेश्वर जो दाबी धरिकी एही तो ता दाबी घर दरकार बीमा दरकार पेंशन दरकार एनएफएसए रे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट रे रेशन कार्ड रे टंका किया चावल दिया होची मु देखुथली टीवी रे जणे ड्राइवर मध्ये ताकू दाबी करथले ओडिसा रो 80% रो अधिका लोकंकू मिलुची नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट रे टंका किया चावल एथरे कौन पाई कि ए ड्राइवर माने योग्य विवेचित नहेबे राज्य सरकार स्पष्ट करंथु केन्द्र सरकार दबा पाई कि भंडार खोलिकि बसिचंती किंतु ओडिसा रो मुख्यमंत्रींकर असहिष्णुता आउ जिद्दी कारणरु अनेक लोक योजनारु वंचित रहउचंती तनो ये आयुष्मान भारत रो योजना आयुष्मान भारत योजना लागू हेले प्रत्येक परिवार वर्षको 5 लक्ष पर्यंत बड़ बड़ रोग पाई चिकित्सा लगी आर्थिक सहायता पाई पारिब किंतु आमे जानिचो ओडिसा रे कौन स्थिति प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना लागिले मोदी जी ना हबो तेणु बिजु स्वास्थ्य कल्याण कार्ड करिबा सेतरे लोक पांतु कि न पांतु ड्राइवर मानंको बाइट मु परदिन सुनुथिली जोतर से कहुतले जे आमुको स्वास्थ्य सुविधा टंका कर मिलू नाही राज्य सरकार को पाखरु गोटे टंका भी मिलू नाही तेणु कौन पाई कि ड्राइवर माने एतरु वंचित हेबे एते सब योजनारु कौन पाई कि सेमाने बाध्य हेबे आसिकी भुवनेश्वर रे आंदोलन करिबा पाई कि कौन पाई कि आपण तांका नारे पुणी एफआईआर करिकी तांकू दंडित करिबे ये राज्य रे कोउ प्रकार रो योजना चालीची कोउ प्रकार रो नियम चालीची कोउ प्रकार रो नीति चालीची आमे किछि बुझी पारुना पुणी एते सब योजना राज्य सरकार याकु जदि कैंप करिकरी सचेतनता केन्द्र करिकरी ड्राइवर मानंकर रजिस्ट्रेशन जनसेवा केन्द्र रे बा जोटी डिजिटल सर्विस मिलुची कॉमन सर्विस सेंटर रे करांते एवं को सुरक्षा बीमा योजना रे 12 टंका आउ जीवन ज्योति बीमा रे 330 टंका डिपॉजिट करांते समान भाव रे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ रे प्रीमियम टा दियंते समान भाव रे अटल पेंशन रे मैचिंग ग्रांट टा दियंते ताले निश्चित भाव रे ये जो असंगठित वर्ग रही जोतरे किछि ड्राइवर मध्य सामिल अछंती एमाने भरपूर यार उपयोग पाई परंते आउ लाभवान हेई परंते केंद्र सरकार बहुत सरल भाबरे तांको पोर्टल रे रजिस्ट्रेशन रा व्यवस्था करिचंती जनसेवा केन्द्र खोलिचंती किंतु राज्य सरकार आपण कोठी देखिबेनी राज्य सरकार कहउचंती जे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना रे सामिल हुओ कि गोटे कोउ बड़ वर्ग श्रमिक मानंको बा ड्राइवर ये जो ओडिसा ड्राइवर महासंघ ए महासंघर समस्त सदस्य को राज्य सरकार नियमित भाव 12 टंकिया सुरक्षा बीमा योजना 330 टंकिया जीवन ज्योति बीमा योजना अटल पेंशन योजना तांका झियो मानंक पई बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आउ जो सब तांको रेशन कार्ड रो हिताधिकारी करिबा तांको प्रधानमंत्री आवास रो हिताधिकारी करिबा ये आमे दाबी करूचु जे राज्य सरकार तुरंत करंतु प्रहसन्न करंतु एठी राज्य सरकार डाहाणी हे कि लागुचंती आउ गुणिया हे कि छड़ाउचंती या आज जो परिस्थिति सृष्टि हला ताकू राज्य सरकार तयारी करिचंती योजना थुआ हेछि रेडीमेड योजना केन्द्र सरकार नरेन्द्र मोदी थिया हेछि थुआ हेछि किंतु राज्य सरकार ताकू करै दौनहांती एथि पई कि काले बीजेपी सरकार ना नै जीव मोदी ना नै जिबे एठी ओडिसा रे बीजेपी रो विस्तार हे जीव मुख्यमंत्री को आसल टलमल हबो राजनैतिक अभिसंधि रखिकिरी शासन करा जायनी शासन अहंकार बा जोर जबरदस्ती दमन करिकि भी करा जायनी शासन श्रद्धा रे करा जाय आउ जनतांकर कल्याण करिबा उद्देश्य रे करा जाय आमर अनुरोध जे राज्य सरकार तुरंत जेतिकि रहिछि ओडिसा ड्राइवर महासंघर दाबी सबो दाबी को पूर्ण करिबा पांकी व्यवस्था तयारी हेकि रहिछि
राज्य सरकार काम केवल ड्राइवर मान जनसेवा केन्द्र में रजिस्टर करेबा प्रायोरिटी बेसिस रे तांकु ए सब सुविधा जोगई देवा तेणु आम दाबी करूचु जे राज्य सरकार एभली प्रहसन न करिकिरी साधारण लोकों हैरान हरकत न करिकिरी गोटे पटे प्रायोजित आयोजन करिबे आ गोटे पटे तांका नारे एफआईआर करिबे पुणी से ड्राइवर मानंकु सबु योजना रु वंचित करिबे एटा ठीक हो नाही कि उचित हो नाही तुरंत राज्य सरकार ए दिगरे उचित पदक्षेप नियंतु सबु योजना तयारी कि रहिछि किछि राज्य सरकार को करिवाकु पडिवनी केवल प्रीमियम दाखल कले सबु सुविधा ड्राइवर माने पाई परिबे आउ अणसंगठित अन्य कर्मचारी श्रमिक एमाने मध्य सबु प्रकार सुविधा पाई परिबे बीमा हो पेंशन हो स्वास्थ्य सुविधा हो तांको पिलांको पाठपढ़ा हो घर हो मेडिकल फैसिलिटी हो सबु प्रकार सुविधा मिली परिबो बहुत बहुत धन्यवाद।